मिलते पे एक हफ्ते बाद अज वेंदे पे माशाल्लाह कुरंगी उस्ताद नासिर दे घर मामू नासिर दे घर मैं सॾे ना उस्ताद नासिर उहे हैं न मामू ते मैं उहे खैर करे नाल कराची भी पहुंचाया मी हफ्ता थी गए अल्हम्दुलिल्लाह ते अज वेंदे पे थोड़ा एक खुशखबरी है और मैं हाल ही नहीं मिले ना कुरंगी बन के मामू नासिर दे घर बन के वाल तो आपको खुशखबरी देसा कि केड़ी खुशखबरी है और मैं उत्थे ही मान के देसा ते अजन तक मैं व्लॉग स्टार्ट करने की था सब तो पहले करना व्लॉग स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद मुजम्मिल तो सारे मेरा यूट्यूब चैनल शरारती मुंडा वीवर असा पहुंच चुके हैं मामू नासिर दे घर ते खुशखबरी मैं तो दसनी आई कि मैं उत्ता वन के खुशखबरी दसे सा खुशखबरी ये है कि अज अस गिनण वेंदे पे खुशी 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 दसा जा अज अस गिनण वेंदे पे कार नवी कार अल्हम्दुलिल्लाह सारी कार आवन वाली है। असां वण वेंदे पे हाली मतलब कि हाली तो नहीं वेंदे पे हाली बहुत गर्म नहीं है देखो बाहर धुप पे बहुत तेज़ धूप निकली खड़ी है ते अज थोड़ा डी ढाला पे वाल मिलते हैं कार गिनण अपनी नवी कार आवे आज बल्ले बल्ले दसा वेंदे पे हुण कार गिनण ते शोरूम ते दुआ करो भाई चंगी चई मैं आ वने साले कोल कार ते फोन के मामू को फोन आना पे देखो जी वालेकुम अस्सलाम। जी हाँ इथाई चलो ठीक है कहना फोन है शोरूम वाले का फोन आई ते वो आदा पे भाई मैं खुद आना पे कार पहुंचाने वास्ते तुसा शोरूम ना आओ खुद आना पे थोड़ी देर तक चलो हुण सोनी बता तुसा आप की दवा सी क्योंकि मामू को फोन आ चुके भाई वो खुद कार छोड़ने लगा पे तो हाली वाल बहाने अंदर इंतजार करें देखो केड़े वेले आंदे जले आसी इंशाल्लाह तो को कार जरूर दिखे सो मैं कुछ शौक है करोला कार दा ते इंशाल्लाह करोला ही आने पे बेहतरीन कार माऊ का खेल चिट्टी या लाल कलर च होवे भाई इन दो कलर च होवे भाई हुण देखो केड़ा कलर छेकांदे देखो सारे नसीब है हुण जेड़ा कलर हो सी वो सारे नसीब दा हो सी इंशाल्लाह इंतजार करें ना हुण देखो केड़े वेले आंदे साडा बंदा कार छेक के पाने इंतजार करें ना व्यूअर्स अल्हम्दुलिल्लाह साडी न्यू कार आ चुकी है ते बड़ी खूबसूरत कार है लाल कलर की कार है दिल खुश थी गया मेरा तो बहुत ज़्यादा ही खुश थी गया क्यों साथ कार बड़ी बेहतरीन है ना बेहतरीन कार है माशाल्लाह बहुत बेहतरीन कार और कार नहीं पता नहीं जहाँ भी बड़ी है ना वो मेरे तरफ मुबारक होवे वो मैं बस क्या एक्साइटेड है ना माशाल्लाह एक्साइटेड बहुत खुशी थी कड़ी बड़ी प्यारी कार थे ओए होए होए दिखाओ साथ दिखा दो हाँ दिखाओ या मेरा चलो आओ तो आपको दिखाने पहले कार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दिखाण तो दिल तानी करें नजर लाग वने माशाल्लाह बहुत एक्साइटेड नजर लाग वने मैं मला चलो दिखा उन्होंने शोरूम को गए थे माशाल्लाह बड़े एक्साइटेड थे कड़े से माशाल्लाह व्यूअर्स चलो वाला दिखा रहे ना अपने व्यूअर्स बिस्मिल्लाहिर्रहमान बात ही ना पहले आए हाय कितनी प्यारी कार है देखो है ना वो प्यारी है ना व्यूअर्स कमेंट है दसा मेरे को माशाल्लाह इतना मैं खर्चा कर दी लख रुपए मैंने करोड़ों रुपए खर्चा थी गए बाहर मॉल की जो मैं बकायदा कार मंगवाई है तो पूरे पाकिस्तान ये कार मेरे को नहीं लभनी क्योंकि मेरी जी कार है ना वो पूरे पाकिस्तान मैं जिथे में था ना कोई भी मेरी कार जी का ना लभ सकती है आखिर सारे को अलग यूट्यूबर बदे दिया चलो मिलते हैं अगली वीडियो किमें लगी मेरी वीडियो अगर अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करे सो बेल आइकन तक जरूर करे सो लाइक करे सो शेयर करे सो लेकिन कमेंट लाजमी दे सो कि किमें लगी है मेरी कार। मिलते हैं अगली वीडियो ओके अल्लाह हाफिज़।